हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरजी स्टूडियो। माय नेम इज राहुल। इस वीडियो में मैं आपको अमेजन पे ग्रेट इंडियन फेस्टिवल चल रहा है जिसमें फिनाले डेज चल रहे हैं, और ये जो फेस्टिवल है ये एंड से 10 नवंबर को फिनाले डेज। तो इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। अमेजन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल जैसे कि चल रहा है तो यहाँ पे यूरेका फोर्ब्स का जो प्रोडक्ट है सुपर वैक 1600 वॉट्स पावरफुल सक्शन बैंगलेस वैक्यूम क्लीनर, इसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। अगर आप ये प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो इसके लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके अमेजन से प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। ये इसका कंप्लीट फिगर है इस प्रोडक्ट का। वैक्यूम क्लीनर जो है ये यूरेका फोर्ब्स का, इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ मैं आपको। और प्रोडक्ट लेने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। लिंक पे क्लिक करके अमेजन से मंगा सकते हैं। प्रोडक्ट का नाम है यूरेका फोर्ब्स सुपर वैक 1600 वॉट्स पावरफुल सक्शन बैंगलेस वैक्यूम क्लीनर विद साइक्लोनिक टेक्नोलॉजी, 7 एसेसरीज, 1 ईयर वारंटी, कॉम्पैक्ट लाइट वेट एंड इजी टू यूज रेड। इसका जो MRP है 9999। तो जैसे कि अभी अमेजन पे ग्रेट इंडियन फेस्टिवल चल रहा है फिनाले डेज, तो इसमें 47% का डिस्काउंट मिल रहा है। 5299 पे ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। ब्रांड है यूरेका फोर्ब्स। स्पेशल फीचर है ऑटोमेटिक कॉर्ड रिवाइंड, लाइट वेट, कॉम्पैक्ट, फिल्टर टाइप, HEPA फिल्टर, इंक्लूडेड कंपोनेंट, वैक्यूम क्लीनर प्लस एसेसरीज सेट प्लस यूजर वॉल्यूम, इजिट कॉर्डलेस, नो कैपेसिटी 2 लीटर्स, वेटेज 1600 वॉट्स, मैक्सिमम सक्शन 210 सेंटीमीटर्स, केबल लेंथ 5 मीटर्स, रिकमेंडेड यूजेस फॉर प्रोडक्ट क्लीनिंग वैक्यूम डस्ट। तो इस प्रोडक्ट के बारे में ये इंफॉर्मेशन है। अबाउट दिस आइटम, पोस्ट परचेज virtual demo is provided on this product. A dedicated customer service executive is assigned to give live demo of the product over a video call. Cyclone system helps in increasing the airflow in the dust tank, which in turn separates dust from the air. It also helps in maintaining powerful suction and performance of machine. Powerful suction sure from Forbes Super Vac is powered with best in class 1600 watts motor, delivering powerful suction of 21 kPa to tackle dirt, dust and dust mites. Vario power, the suction power can be controlled as per user's need with the help of the variable power control. Set the power to low, medium or high speed to suit your varied cleaning requirements. Allow easy disposal of dirt and dust at the press of a button without dirtying hands. Auto cord binder to protect the power cord from getting cut or damaged. The vacuum cleaner has an inbuilt storage space which enables the cord to be stored in the unit itself. With the press of a button you can extend the cord for uses and also retract it back into the unit for secured storage. Range of accessories, Super Vac comes with range of accessories for different cleaning needs. It provides solution for efficient and hassle-free cleaning. The accessories provided are easy to use and convenient to store. 1 year warranty on manufacturing. तो इस प्रोडक्ट को लेने के लिए अगर आप लेना चाहते हैं प्रोडक्ट तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके अमेजन से प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।